एक लफ्ज बोला जाता है अजियत ये बड़ा तकलीफ दे लफ्ज है किसी शख्स को ईजा पहुंचाना अजियत देना सुहान रू बन जाता है इंसान के लिए ये जुमला कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बाज मामला की वजह से अजियत का शिकार होते हैं उन्हें कोफ्त होने लग जाती उसका नतीजा ये निकलता है कि आसाबी और जहनी थकावट का लोग शिकार होने लगते जिसम को तकलीफ़ पहुँचती है तो कुछ मरहम पट्टी के साथ कुछ अद्वियात के साथ इंसान ढारस महसूस करता है लेकिन अगर तकालीफनी हो जाए अमराज कल हो जाए चीज़ें इंसान के बातन को परेशान करने लगे तो उनका इलाज अद्वियात से हो नहीं पाता एक दौर ऐसा था जिस दौर में लोग दूब दू लड़ाई करते थे लेकिन उसके बाद जो सुलह करते थे वो भी दिल और रूह के साथ करते थे अब ये समानना आया है कि लड़ाई दू ब नहीं रही बल्कि साजिश होती है बहतान लगाए जाते हैं शख्सियात को डैमेज करने के लिए झूठ घड़े जाते हैं सोसाइटी के अंदर लोगों को बदनाम करने के लिए गलत बातों को प्रमोट किया जाता है जहनी अजीय देने की कोशिश की जाती है ये बड़ा तकलीफ दे मरहला है इससे ढेर सारे नरमो नाजक दिल परेशान रहते हैं बेसकूनी आती है और ज़हनी, नीबी और रूहानी तनाव में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है। अल्लाह ताला ने तक मजीद में फरमाया, फरमायादान वालो एहसान जतला कर और ईजा देकर अपने सदकात को कहीं बातिल ना कर लेना अपने सदकात बात ना करो एहसान जता कर, जा देकर तकलीफ देकर लोग जब किसी गरीब आदमी को कुछ देने के बाद एहसान जतला रहे होते हैं और उस पर अपनी नेकियां गिनवा रहे होते हैं और वो बगैर किसी ठहराव के बोलते चले जाते हैं तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि उस मजबूर तंग दस्त और गरीब आदमी पर क्या गुजरती उसका दिल किन बेचैनियों बेकरारियों और परेशानियों का शिकार होता है लेकिन हमारे यहाँ तकलीफ़ देने वाले एक मिनट का भी वक्फा करने को तैयार नहीं होते अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तीन लोगों के बारे में इर्शाद फरमाई ये जन्नत में नहीं जाएंगे निसाई शरीफ में ये हदीस मौजूद या रसूल अल्लाह वसल्लम कौन कौन लोग एक फरमाया जो शराब का आदी हो दूसरा फरमाया जो वालदैन का ना फरमान हो और तीसरा हुजूर फरमाते हैं जो एहसान जतलाने वाला हो जन्नत में नहीं जाएंगे नेकी की है अब तो भूल जा और नेकी की है तो उसे महज अपने रब की रज़ा के गसूल का जरिया समझ तो एहसान जतला रहा है यहां तक के वाले के साथ बहन भाइयों के साथ दोस्त अहबाब के साथ करीबियों के साथ नेकी करके भी लोग एहसान जतलाते जाया हो जाते हैं अजीब बात है ना हुजूर फरमाते हैं एहसान जतलाने वाला जन्नत में नहीं जाएगा यानी नेकी करके दोजख खरीद ली एहसान करके खर्च करके अपने लिए जहनमट्ठी कर ली क्यों एहसान जतलाया इसने बतलाया है यूं तो हर एक को शैतान से डर लगता है और मुझको इस दौर के इंसान से डर लगता है और जिसकी हर बात में पोशीदा हो निश्तर की चुभन शायर का तखयल देखिए निश्तर की चुभन जिसकी हर बात में पोशीदा हो निस्तर की चुभन ऐसे हर साहिब एहसान से डर लगता है इस तरह के एहसान करने वालों से खौफ आता है कि अल्लाह बचा इनसे कुछ लोग अजियत देते हैं तकलीफ देते हैं आजमाइश में डाल देते हैं। किसी के घर मेहमान चले गए आपको चंद लम्हों के लिए जाना है तो आप वहां जाकर एक बड़े जबरदस्त किस्म के इंजीनियर क्यों बन गए हैं ये दीवार पे क्या काम कराया है ये किससे कराया है ये अगर आपको मैं एक बंदा बताऊं अगर फलां से आप काम भाई आपको तो बतौर मेहमान बुलाया गया है आपको किसने कहा है कि आप इंजीनियर के तौर पे दावत दी है आप आए हैं तशरीफ रखिए और जितनी देर आपको कहा जाता है आप बैठिए और फिर उस पर तबसरा है ये फर्नीचर कहाँ से लिया है ये कालीन कहाँ से आया है इतने सवाल जवाब बाज दोस्त ऐसे होते हैं जिनसे कहना पड़ता है कि मेरे भाई आप मेहरबानी करें हम आपको ना इंजीनियर समझते हैं ना अच्छा डिज़ाइनर समझते हैं हमने तो आपको मिलने के लिए बुलाया था आप आइए और जाइए और इतने ज़्यादा तो मतलब वक्त ही नहीं है इंसान के पास कि वो जाए और इतने ज़्यादा तबसरे करे और जाके किसी को तकलीफ़ दे फिर तफ्तीश करना पूछना आला हजरत बरेलवी रहा लिखा हराम है ये तफ्तीश करना कि किसी की कमाई हलाल है कि हराम है आप क्यों तफ्तीश करते हैं किसने इजाजत दी आपको आप जसूसी करें आप आप तकलीफ दे रहे हैं सामने वाले को क्या करते हैं क्या कमाते हैं कहां से अब मेरा रब है जिसने सब के पर्दे रखे हुए अब क्यों ऐसी हरकत करते हैं जिसकी बुनियाद पर जनाब का आमदन क्या है मेरा जरिया आमदन यह है कि आप दे जाते हैं तो मैं खा लेता हूं आप अपना जरिया आमदन की फिक्र करें आप दूसरों पर क्यों इस कदर ज्यादा बोझ डालते और फिर खाना सामने रखा जाता है ये मैं नहीं खाता तो आपको जो खाना था घर से ले आते क्या ही अच्छा होता ये मैं एक जमाना हो गया जी मैंने ये नहीं कभी खाया तो क्या खाते हैं आप मुझे सालों बीत गए हैं सफर करते हुए और मेरे साथ पूरी पूरी जमात ने सफर किया है हफ्तों मैं घर से बाहर रहा हूँ कोई एक शख्स नहीं ऐसा तो नहीं कि सारी चीज़ें तबीयत को पसंद होती हैं लेकिन कोई एक शख्स नहीं बता सकता कि कभी मैंने कहा हो ये मुझे पसंद नहीं मैंने नहीं खाना ले जाया ये मेरी तबीयत नहीं क्यों मैं एक दफा अपने आपने साहब के साथ था एक जगह पे खाना आया तो मैंने घर वालों से कहा नमक दीजिएगा गजा तो सब फरमाने लगे बेटा आपने वो हदीस नहीं पढ़ी कि हज़ूर ने फरमाया खाना पसंद ना हो तो छोड़ दो लेकिन ऐब ना निकाल फरमाया किस मौसम के अंदर उन्होंने खाना पकाया है और तुमने उन्हें ये कह दिया तुम्हें नमक ही नहीं डालना आता फरमाया उनके घर का जायका है वो कम खाते हो तुम थोड़ा ज़्यादा खाते हो गए नमक बाज लोग ज़रा कम खाते तुमने ये किस की हरकत की है वो बेचारे जाके नमक ही नहीं सही डाला, वो नमक मांग रहे क्या जरूरत थी? थोड़ा सा सलमान फारसी रज ते घर में मेहमान आ गए आपने खाना रखा तो वो साफ कहने लगे कभी पुदीने की चटनी हो जाती ना तो अब उनके पास पैसे नहीं थे उनका लोटा था उनके पास पीतल का या लोहे का ले जा के गिरवी रखा किसी के यहाँ जो वजू के लिए रखा हुआ था जनाब स फारसी फिर वो लोटा गिरवी रख के पैसे लाए उसका पुदीना खरीदा और ला के मेहमान को दिया तो मेहमान कहने लगा जी अल्लाह का शुक्र है हम कना पसंद हैं जो मिल जाए खा लेते हैं यानी एक तो ये कि पहले फरमाइश कर दी फिर उसके बाद नेक बनने का ढोंग भी रचाया भी कुछ लोगों का तरीका होता है वो सारा कुछ करने के बाद ना यानी पौने दो घंटे गीबते करने के बाद करने चलो सानू की लगे भाई आप पंद्रह मिनट ही रह गए थे दो घंटे पूरे होने लगे थे सारी तो कर ली आपने अब पीछे बचा क्या है तो वो कहने लगे मैं कनात पसंद हूँ जो मिल जाए खा लेता हूँ तो सलमान फारसी नाराज हुए जलाल में आ फरमाने लगे अगर तुम कनात पसंद होते तो मेरा वजू का लोटा आज गिरवी ना पड़ा होता तुम कनात पसंद हो ऊपर से झूठ बोलते हो लेकिन तकलीफ देना अजीय पहुंचाना जहनी तौर पर किसी को टार्चर करना मेरी अब कभी तबीयत खराब हो जाती है ना जी तो चूंकि मोहब्बत करने वालों की लिस्ट लंबी है तबीयत खराब हो जाती है तो मैं बताता नहीं कितने कितने दिन खबर नहीं होती मेरी ख्वाहिश होती है पिछले दिनों भी एक पूरा दिन हॉस्पिटल में गुजारना पड़ा मैंने बताया नहीं अफवाह थी कि मेरी तबीयत खराब है लोगों ने पूछ पूछ कर बीमार कर दिया नए सिरे से बताना पड़ता होया कि इसी और फिर कुछ तो इतने खास मुहब्बत करने वाले होते हैं कि उन्हें पूरी डिटेल चाहिए होती है पास मंजर समेत आप हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया बेहतरीन अयादत वो है जो जल्दी हो नहीं थोड़ी देर के लिए मरीज के पास जाए ये बहकी में अदीज़ मौजूद है बेहतरीन इयादत बेहतरीन तीमारदारी वो है जो जल्दी हो फटाफट आ पाए थोड़ी देर बैठे और चले जाए इतनी तफसीलात फिर साथ नुस्खा जात फिर या, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो इतना डरा जाते हैं बीमार आदमी को कि वो जल्दी फौत होने वाला हो जाता है उस कहते हैं फलाने को भी ये मर्ज था बेचारा चार बच्चे फौत हो गया आपको तो कहा था तसली देते मरीज से दुआ कराते फिर जिद करेंगे इसरार करेंगे ये खा लें खाएंगे तो उठेंगे थोड़ा सा तो लें अल्लाह के बंदे नबी करीम फरमाया बीमार से जिद ना करो उसी अल्लाह खिलाफ इला दिया करता तुम जिद कर रहे हो इसरार कर रहे हो तकलीफ दे रहे हो अजीयत पहुंचाई जाती है बड़े दरवेश आदमी थे सख्ती कभी किसी से सख्त जुमला नहीं कहा आप बीमार थे एक साथ तीमारदारी करने आ गए आपका ख्याल था कि वो हो गई तीमारदारी वो जाए कई लोग उनके बाद आए चले गए आए चले गए लेकिन बैठे हुए हैं जा ही नहीं रहे तो सक्ती रमतल ता अब बाजो तफ् तो मुरत ऐसी होती है कि बंदा अपनी जुबान से मोजज आदमी कह नहीं पाता लेकिन वह चूंकि तकलीफ में थे सर्दी का मौसम था तो दरवाजा खुला रह गया तो वो साहब कहने लगे वजू दरवाजा बंद कर दो ठंड आ रही है तो फरमाने लगे कर देना तो जरा ज़्यादा बेहतर हो जाए माना यह था कि आप तशरीफ ले जाए चले जाए नहीं कहते बुजुर्ग आप कुछ लोग ऐसे होते हैं उन्हें रुख्सत भी जरा एजाज के साथ करना पड़ता है आप तशरीफ ले जाए और दरवाजा बाहर से बंद कर दें ताकि हवा भी ना आए और आप जैसा कोई पक्का मेहमान दोबारा भी ना आए तशरीफ तो ले जाए तकलीफ नहीं दें अजियत ना दें किसी शख्स को किसी भी तरह से परेशान एक हमारे यहाँ और बड़ा मसला है मैं तो मजाक कर रहा था मजाक क्या होता है मजाक तो जाहिलों का काम है ये यमूशा सलाम की कौम ने कहा कि एक शख्स का इंतकाल हो गया है तो हमें बताया जाए कि किसने कत्ल किया है तो जनाब मूसा सलात ने फरमाया गाय जबा करो तो उन लोगों ने कहा आप हमसे मजाक करते हैं अतत्ता जो ना आप हमसे मजाक करते हैं तो मिनल मैं अल्लाह की पना चाहता हूँ जाहिलों में से उतरू मजाक करने को जनाब मूसा ने कुरान मजीद का पहला पारा कहता है जाहिलों का काम कहा है मजाक ठीक है दिल लगी ठीक है नहीं आप खुश तभी करें मजाक तो किसी के ऐब का होता है तेरी तेरी किस तरह की है तेरी नाक चपटी है ये मजाक होता है किसी के रंग को लेकर किसी के कद को लेकर किसी की तोतली जुबान को लेकर ये जाहिलों की अलामत आप दिल लगी करें हुजूर भी दिल लगी फरमाते मुस्कुराते दिल लगी करें उसमें किसी को तकलीफ नहीं होती किसी का ऐब नहीं उछलता कोई बात ऐसी खुशी की आप उस पर खुश हो जाए लेकिन आप ये जो रवैये हमारे यहाँ पाए जाते हैं ये मजाक है और मजाक शरीयत में जाहिलों की अलामत है हुजूर फरमाते हैं कयामत वाले दिन वो लोग जो लोगों का मजाक उड़ाते थे तकलीफ देते थे कयामत वाले दिन उनके साथ ये मामला होगा कि जन्नत का दरवाजा उनके लिए खोला जाएगा फिर बंद कर दिया जाएगा फिर खोला जाएगा फिर बंद कर दिया जाएगा फिर खोला जाएगा और फिर दोबारा वो कहेंगे ये क्या हो रहा है तो उन्हें कहा जाएगा तुम्हारे उस मजाक की तुम्हें सजा दी जा रही है जो दुनिया में तुम अल्लाह के बंदों के साथ करते थे तकलीफ देते हैं लोग ये कुछ साल पहले की बात है आपको पता है हमारे यहाँ कैपरल फूल भी मनाया जाता है झूठ बोलने का दिन तो एक साहब थे बेचारे हार्ट पेशेंट ये पंजाब का ही वाक्य तो उनको फोन कर दिया कि तुम्हारा भाई एक्सीडेंट में फौत हो गया किसी ने मजाक किया तो बेचारे हार्ट पेशेंट थे खबर सुन के उनको फिर हार्ट अटैक हुआ अल्लाह को प्यारे और बाद में पता चला कि किसी ने मजाक किया भाई तो बिल्कुल ठीक ठाक आपके एक मजाक ने किसी की जान ले ली घर उजड़ गया औरत बेवा हो गई बच्चे यतीम हो गए आप मजाक कर रहे थे तकलीफ दे रहे थे आप आजमाइश में मुबतला कर रहे थे मैंने ऐसे तलाबा को देखा है कॉलेज में मदरसे में यूनिवर्सिटी में स्कूल में जो बेचारे किसी वजह से कमजोर थे कोई ऐसा मामला था उनका इतना मजाक उड़ाया गया कि वो बेचारे तालीम छोड़ के चले गुजारा नहीं हो सकता हर आदमी मजाक उड़ा रहा और बाद लोगों की गुरबत का मजाक उड़ाया जाता उनको खाता हुआ देख के मजाक करना उनका लिबास देख के मजाक करना उनकी सादा पुरानी और देसी गुफ्तगू सुन के मजाक उड़ाना नतीजा ये निकलता है कि मायूस हो जाते हैं लोग परेशान हो जाते हैं ऐसा नहीं करें ये तकलीफ ना दें किसी मुसलमान अजियत में मुबतला न करें जहनी तौर पर टार्चर ना करें आप कोई ऐसा काम ना करें जिससे बार बार आजमाइश हो कुछ लोग जिंदगी में गुनाह करते माफ करे गलतियां हो जाती हैं फिर वो लोग तौबा कर लेते हैं और ये तौबा अल्लाह को इतनी पसंद है कि हुजूर फरमाते हैं किसी का ऊंट माल समेत गायब हो जाए और वो शख्स ढूंढ ढूंढ के थक जाए और मायूस हो जाए और फिर वो ऊंट उसे मिल जाए उसे इतनी खुशी नहीं होती जितनी बनता है मोमिन की तोबा पर रब करीम को खुशी होती है कितना बड़ा इनाम है हजूर फरमाते हैं हर शख्स खताकार है पर बेहतरीन खताकार वो है जो तोबा करता है, है खताकार पर बेहतरीन खताकार क्या बात है इसकी खता की जो खता करते ही रो पड़ा है अल्लाह के हजूर तोबा कर रहा है लेकिन लोग मजाक उड़ाते हैं लोगों के गुनाहों का वो तोबा कर चुके हैं वो छोड़ चुके हैं वो उस राह से हट चुके हैं लेकिन मजाक करना मजाक उड़ाना तकलीफ देना अजियत में मुबतला करना हजूर सलाम ने फरमाया किसी शख्स से कभी कोई गुनाह किया फिर उसने तोबा कर ली फरमाया जिसने दोबारा उसे उसका गुनाह याद कराया अल्लाह याद कराने वाले को सजा देगा मरने से पहले पहले ये उस गुनाह के अंदर मुबतला हो जाए मुस्लिम शरीक में मौजूद इसको सजा मिले टार्चर नहीं करें तकलीफ नहीं दें जहनी तौर पर लोगों को अजियत में मुबतला ना करें और फिर रिश्ते देखे जाते हैं हमारे यहाँ तो इस कदर ज्यादा मतलब आजमाइश में हम लोगों को मुबतला कर दिया जाता है इस कदर ज्यादा आजमाइश में लो... मैं हमारा चूंकि देहातों से ताल्लुक है तो पुरानी खुतिन कभी जाती थी ना रिश्ता देखने के लिए बेटे का तो उनसे कहा जाता था कि आपको वहां रिश्ता नहीं करना तो कहती थी नहीं हमने नहीं करना तो कहते थे भाई आप बताएं क्या वजह है तो वो कहती थी वजह कोई नहीं बतानी इसलिए कि मेरे घर में भी बेटियां हैं मैं कोई वजह नहीं बयान करूँगी मैं किसी की बेटी का ऐब कैसे बयान करूं लेकिन मैंने अखबार में उस बेटी का तस्करा भी पढ़ा जो पिछले ढाई सालों से इसलिए मेंटल हॉस्पिटल में जेर इलाज है कि कोई पचास से ज्यादा लोग रिश्ता देखने आए किसी ने कहा जरा चल के दिखाओ तो किसी ने कहा जरा बोल के दिखाओ तो किसी ने कहा कि अगर कद दो इंच बड़ा होता इतनी तकलीफ इतनी अजीय और उस दीन के मानने वाले जो दीन हमें सबक देता है कि बेटियां और बहनें होती बराबर हैं वहां ये रवैया हमारा और ज्यादातर उन लोगों का मामला जिनके पास नया नया पैसा आया नई नई दौलत आई अब उनको समझ नहीं आ रही कि वो कैसे अपने आप को जमीन से उठा के आसमान तक ले जाए खुदा के बंदो इस तरह की अजियत इस तरह की तकलीफ इस तरह का लहजा जिससे सामने वाला नफ्सियाती बोझ के नीचे दब जाए ये बंदा मोमिन की शान नहीं है कभी भी ऐसा ना करे उजली उजली सोनी सोनी साफ सुथरी बात करे मोमिन की शान यह है कि सब कुछ हो सकता है पर मोमिन झूठा नहीं हुआ कर बद्यानत नहीं होता वो किसी को तकलीफ नहीं देता अजियत ना दे, परेशान ना करे, घंटों बैल बजा रहा है गली से गुजरने वाला आदमी लेकिन साफ गाड़ी लगा के चले गए उन्हें पता है दूसरी गाड़ी नहीं गुजरेगी लेकिन वो अजियत दे रहे एक चोर ऊपर से सीना जोर अगर वो बाहर निकले हैं कि आपको जाना है और सामने गाड़ी लगी हुई है तो वो निकल के कहते हैं कोई आग बुझानी है आपने जाके फायर ब्रिगेड की गाड़ी में बैठे नहीं जनाब आग नहीं बुझानी लिहाजा आप आराम करें लगी रहने दे गाड़ी पता है आपको नबी पाक सलाम ने कलम बंद करने से मना फरमाया फरमायास्तों के निशान मिटाने वालों पर लानत फरमाई यहाँ जहाँ लिखा होता है ना लाहौर इतने किलोमीटर दूर है वहां इश्तेहार लगा देते हैं लोग आपको पता है यहाँ इश्तिहार लगाना मना है रस्तों के निशान मिटाने वाले को मलून का हैजूर तकलीफ दे रहे अल्लाह के बंदों को आजमाइश में डाल रखा है नबी करीम सलाम के प्यारे गुलाम और उम्मत के लीडर सयदना फारूक रजी अल्लाह मक्का मुकरमा तशरीफ तो एक सरदार ने रोड़े रख के अपनी गली में कुछ जगह ऊंची कर ली है लोगों को गुजरने में तकलीफ होती है ये हजरत उमर है उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे आलमी मसला बताओ गली महल का केस मैं सुनू जाओ बल्दिया वालों से बात करो ये नहीं फरमाया जनाब एक सरदार ने गली में पत्थर रख लिए हैं अपनी किसी सहूलत के लिए लोगों को तकलीफ होती जनाब उमर दुर्रा लेके गए सरदार के दरवाजे पे दस्तक दी मक्का मुकरमा में थी पड़ेंगे तो अजीब हालत हो गई है आप किसी को कह के देखे उसने एक मोटरसाइकिल गुजारनी होती है सिर्फ लेकिन सारे आने जाने वालों का रास्ता उसने थड़ी बना के रोक दिया उसे क्या लगे अजियत ना दे तकलीफ में मुबतला न करें अल्लाह के बंदों के लिए आसानी करें कोशिश करें हमेशा कि अगर हम किसी शख्स के साथ आसानी कर सकते हैं सहूलत दे सकते हैं तो उसे सहूलत दें लेकिन वो ऐसा अजीब मामला हो गया है आजकल कि आप किसी को किसी ऐसी मामले में समझाने की कोशिश करते हैं तो वो उल्टा उस पर दलाइल देता है और तो मैंने देखा है जहनी तनाव बढ़ रहा है तफक्रात में इंतशार है लोग परेशान हैं अजीबो गरीब सा उलझाओ है थोड़ी देर की लड़ाई के लिए थोड़ी देर जीतने के लिए लोग ऐसी ऐसी बात कर देते हैं जो रात को सोने नहीं देती आदमी देखो हजूर ने फरमाया पहलवान तो वो है जो गुस्से के वक़्त अपने आप को कंट्रोल करे अपने आप को कंट्रोल कर ले गुस्सा चढ़ा हुआ तो पहलवान है क्यों ऐसी बातें अपनी जुबान से निकालते हैं जो दूसरों के लिए तकलीफ का बायस जो अजियतनाक हो जाती हैं जिनको इंसान फिर बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता सैयद आयशा सिद्दीक रदी अल्लाह तयशात फरमाती हुजूर को जब भी दो बातों में इख्तियार दिया जाता अल्लाह के रसूल आसान बात को इख्तियार फरमाया कर हुजूर लोगों को तकलीफ देना पसंद है कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई मुश्किल हुक्म नबी करीम सल्ला व्ल्म ने दिया हो आसानियाँ पैदा करें लोगों की कोशिश करें हमारा वजूद किसी के लिए बोझ न बने हमारी तबीयत किसी के लिए तकलीफ का बायस न बने हमारे लबो लहजे से हमारे उठने बैठने से किसी शख्स को किसी किस्म की किसी तकलीफ का सामना न करना पड़े बेजहर जिंदगी खूबसूरत जिंदगी होती बेजर मैंने पहले भी कहा था फिर कहता हूं कुछ दामाद साहब ऐसे होते हैं कि जो आ जाए ना घर में ससुराल वालों को मुसीबत बनी हो कहते हैं चौधरी साहब आ गए बड़ी तकलीफ का बायस होता है वो और वो सारा खाना पीना भी खाता है आराम भी करता है और जाती दफा अपनी बीवी से कहता है तेरे पे के मेरी इज्जत नहीं कर वो अजियत देते हैं तकलीफ देते हैं कुछ लोग ऐसे बेजर होते हैं वो कहीं चले जाए आ जाए अभी किसी दे कुछ भी ना लग दे ना कोई ज्यादा दर्द बेजर जहां बैठे हैं वहां बैठ गए एक दोस्त थे बड़े प्यार वाले और बड़े आदमी है लेकिन सियाने बंदों को भी कई दफा बातें करने वाले वो दूर ले जाते तो उनकी सिस्टर इन ला की शादी थी तीन कारे थी बाकी तीन बहनोई बिठा दिए उन्होंने अपने दामाद इसको कहा ट्योटे में बैठ दिए ट्योटे में बैठे थे तो एक साहब ने क्या लो जी तो भाई भी ट्योटे जी ने वो छलांग के नीचे आ गया अपनी बीवी को लिया कहने लगा जाना ही नहीं इज्जत ही नहीं करते दसो तो टिटा सवारी नहीं तो इंसान बैठता नहीं लेकिन देहाती लोग हैं ना अब वो सारे घर में मुसीबत बनी हुई है उसकी बीवी रो रही है उसकी माँ रो रही है तो बड़ी अजीबो गरीब कैफियत उसके सुधर साहब ने मुझे फोन किया कि ये आपकी बड़ी बात मानता है अगर फोन करें तो मैंने उसे फोन किया मैं तू सिर्फ ना तीन मिनट भुल जा तेन किसी को गल की सोच भला तू ये फसाद किस लिए डाला होगा इज्जत मांग के ली जाती है छीन के ली जाती है एहतजाज करके लीजिए तरीका इज्जत लेने का जो तुमने इख्तियार किया तो चार पांच मिनट के बाद सोच के कहने लगा ओहो मुझसे बड़ी गलती हुई तो मुझे चढ़ा दिया किसी ने मैं चिड़ गया इस तरह की तकलीफें बहुत सारे लोग देते जिन्नी तौर पर टार्चर करते ओ यार तेरे अब्बा ने तेरे ऊपर तो कभी इन्वेस्ट ही नहीं किया सारे पैसे बड़े भाई को डॉक्टर बनाने में लगा दिए ओ जनाब ये पढ़ा ही नहीं अब्बा जी को कोई एतराज नहीं था इस पर खर्च करने पर ही पढ़ने को तैयार था ही नहीं तो टॉर्चर करते हैं लोग मुबतला करते हैं। अमीर लोगों से बात करनी है थोड़ी सी नाराज तो नहीं हो जाएंगे अमीर अमीर बंदे हम पता क्या करते हैं गरीबों को बड़ी अजियत देते हैं तौर पर खर्चे अमीर ज्यादा करते हैं महंगी शादियां अमीर करते हैं गरीबों के लिए हालात खराब हो जाते हैं नबी रहमत ताला रतल वसलम ने ना वलीमे पर जरूर जाने का कहा है और वलीमा जरूर करने का कहा है और हजूर ने पता क्या फरमाया फरमाया वो बदतरीन वलीमा है जिसमें उसे बुलाया जाए जो आना नहीं चाहता और उसे न बुलाया जाए जो आना चाहता है यानी जो गरीब आदमी सादा आदमी दावत कबूल करेगा उसे दावत नहीं दी जाती लेकिन किसी बड़े आदमी के पास वक्त लेके कार्ड लेके पहुंच जनाब जना दस मिनट के लिए आ जाए ये बदतरीन और एक और हदीश में फरमाया हजूर ने कि वो बदतरीन दावत है इसमें सिर्फ अमीरों को बुलाया जाए और गरीबों को हमारे एक दोस्त है मैरिज हॉल वाले तो वो मुझे कहने लगे कि खाना जब हम देते हैं ना हाल में तो अगर बारात किसी देहात से आने वाली हो ना गांव के लोग हो तो हम खाना थोड़ा ज्यादा रखते हैं लेकिन अगर शहर के अमीर अमीर लोगों तो खाना थोड़ा रखते हैं इसलिए कि अमीरों की तो परहेज ही बहुत ज़्यादा है उन्होंने तो बड़े हिसाब किताब से खाना है तो गरीब आदमी बेचारा अब गरीब को तलब होती है उसे रोज़ गोश्त नहीं मिलता लेकिन उसके लिए हम गुंजाइश देने को तैयार नहीं है वो बड़ी खूबसूरत मिसाल हमारे उस्ताद साहब हमें सुनाया करते थे कहते थे कि गरीब आदमी था अमीर दोस्त की शादी में चला गया और चला इस तरह गया कि वो ना वर्कशॉप पे काम करता था तो वहीं से फारिग हुआ तो उसी तरह कपड़े उसके मैले कुचैले थे उस पर गर्द लगी हुई थी अब घर जाता तो देर हो जानी थी तो वो भाग के शादी में चला गया तो जो बाहर खड़ा था ना आदमी उसने अंदर ही नहीं दाखिल होने दिया उसने कहा जनाब आप किधर आ गए हैं तो बड़े अमीर रईस आजम की शादी है उसने बड़ी मिन्नत की बेलाखर वो रो पड़ा यार तेरी मेहरबानी मेरा करीबी दोस्त है मुझे था उसने कहा जनाब आप जा ही नहीं सकते हालत तो देखें अपनी अब वो दौड़ा गया घर तेजी से कपड़े बदल के वापस आया शादी बिल्कुल एंड पे हो चुकी थी अब जब वो सूट वूट और वो माया शाया और वो जनाब उसका लिबास बड़ा हसीन तब उसके लिए खुद से दरवाजा खोला गया वो अंदर गया तो साथ रो रहा है और साथ वो डोंगा लेके ना सालन वाला बर्तन तो उसमें कभी अपना कुर्ता डालता है कभी अपना बाजू डालता है कुर्ते का लोगों ने कहा ये क्या कर रहे हो कहने लगा ये मेरी तो दावत नहीं है तो कपड़ों की दावत है अगर मेरी दावत होती तो मैं तो पहले भी आया था इसी शक्लो सूरत के साथ आया लेकिन मुझे अंदर घुसने नहीं दिया मेरी गुर्बत ने किया मुझको जमाने में बदनाम तेरी दौलत ने तेरे ऐब छुपा रखे तो ये तो इन कपड़ों की दावत है मेरे कपड़े बेहतरीन पहने हैं तो मुझे घुसने दिया है लिहाजा कपड़े ही रोटी खाएंगे मैं रोटी अजियत दी जाती है तकलीफ दी जाती है आजमाइश में मुबतला किया जाता है ऐसे ऐसे खानों के नाम लिए जाते हैं जो गरीबों के यहां पकते नहीं उन्हें कहा जाता है फलां पकाना आता है तो मैं कई दफा कह चुका हूं फिर कहता हूं जब पैसे आते हैं तो अकल भी आई जाती है जब इंसान के घर गाड़ियां आ जाए तो चलाने का तरीका भी आई जाता है जब उसके पास महंगा मोबाइल आ जाए तो उसे चलाने का सलीका भी आ जाता है जिदे कर दाणे ओदे कमले भी से अजियत ना दे तकलीफ ना दे कभी किसी शख्स का मजाक ना उड़ाएं, कभी किसी का कोई ऐब ना गिनवाएं, कभी किसी को उसके खानदान की वजह से ताना ना शख्स को उसके रंग की वजह से तकलीफ ना दे कभी किसी की जुबान की लुकनत की वजह से उसे परेशान ना करें कभी किसी शख्स के कबीले के बायस उसे आर ना दिलाएं, कभी तकलीफ ना दें एक सहाबी ने जब हजरत बिलाल अबशी से कहा था ना वो अबशन के बेटे तो करीम ने तुम्हारे अंदर से अभी की बातें नहीं गई? नज़दीक कोई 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 को उसकी इज्जत है जो ज्यादा परहेजगार है भाइयों जहनी तौर पर लोगों को टार्चर करना छोड़ दे तकलीफ देनी छोड़ दे आजमाइश में डालना छोड़ दे परेशान करना छोड़ दे हम इस तरह का कर रवैया करते हैं बाजूकत के जो इंतहाई खौफनाक होता है करबनाक होता है दर्दनाक होता है लोग अपनी ज़ुबान से कुछ कह तो नहीं पाते कमज़ोर होते हैं लेकिन अल्लाह के हुजूर जा रोते हैं उस वक़्त से डरिए जब कोई हमारी शिकायत रब की बारगाह में लगाए जब कोई कुछ बिगाड़ तो ना सके पर अल्लाह रसूल के गुज़ुर जा कहे कि इसने बड़ा सताया है तकलीफ़ दी है इस अजियत से लोगों को बचाए